हेलो फ्रेंड्स, ये मेरे पास डेल का लैपटॉप आया है, डेल 3521। तो इसमें प्रॉब्लम है नो पावर ऑन। अगर हम लोग डीसी सप्लाई पे लगाते हैं तो डीसी सप्लाई पे एम्पेयर दे रहा है 0.02। एलईडी वगैरह कुछ नीचे चल रही, तो ये ऑन नहीं हो रहा। तो इसको खोल के एक बार चेक करते हैं। खोल के चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है, क्या सोल्यूशन निकले, क्या निकले, क्या नहीं होगा। इसकी बैटरी तो इसमें एलईडी अपनी लगी नहीं हुई है, और ये भी स्क्रू भी आधे आधे खुले पड़े हैं। तो मतलब कस्टमर ने कहीं पे दिखाया ये स्क्रू मिसिंग है, ये मिसिंग है, ये मिसिंग है, ये इधर के स्क्रू मिसिंग है। ये स्क्रू इधर कसूँगा कसा जाएगा, इधर खोलूँगा खुल जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि बंदे ने खुद ने कुछ भी किया हो। ये स्क्रू है नहीं यहाँ पे, ये स्क्रू है नहीं यहाँ पे, ये स्क्रू लगा हुआ है। तो बंदे ने अपने खोल के किया हुआ है ऑलरेडी। ये स्क्रू भी लगा नहीं है पूरा, ये स्क्रू है ही नहीं इसमें, राइटर का स्क्रू है नहीं। करीब 6 से 7 स्क्रू इसमें मिसिंग है। ओके, ये इस बंदे का कीबोर्ड है। कीबोर्ड ये है, इसका कीबोर्ड है। ये साइन की हो इसने रेड कलर में, जहाँ से चेंज कराया हो कुछ भी कराया हो, ये साइन इस पे। ये बंदे का कोड निकल गया, लिखा है यहाँ पे नारायण। अच्छा, नो क्या लिखा है, नो रिपेयर है, नो रिटर्न है, क्या लिखा हुआ है। ये डॉक्टर वाली इंग्लिश लिखी हुई थोड़ी यहाँ पे। इसका सामान है जो भी लगा हुआ है। ये वाईफाई कार्ड लगा हुआ है, ये मिट्टी लगी हुई है, इधर से हिंज टूटी पड़ी है इसकी। ये देखो इधर से हिंज, ये हिंज यहाँ से टूटी हुई है, ये हिंज यहाँ से। इसको रखते साइड में। नारायण नो, नारायण नारायण मिर्ची पे साइन है। तो अपना डिसीजन लेते हैं अपन। ओके, ये स्टिकर यहाँ से फटा हुआ है, ये बंदे ने साइन की हुई यहाँ पे।
ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है। ये फैन है जो खुला पड़ा है। तो बंदे ने फैन फोन भी रिपेयर करके देखा होगा, मत चल रहा है फैन। तो ये बोर्ड अपना निकल गया बाहर। तो पावर लगा रहे हैं, 2 एम्पेयर उठा रही है, 0.02। ओके, तो बोर्ड के अंदर 19 वोल्ट नहीं आ रही। तो चेक करते हैं बोर्ड में 19 वोल्ट नहीं आ रही। 19 की जगह 1 वोल्ट भी नहीं आ रही, 0.73 आ रही है। तो इसका स्टार्टिंग देखते हैं। बीस वोल्ट सही है, यहाँ पे 11 सही है, सही है। तो मेन बोर्ड के अंदर 19 वोल्ट नहीं आ रही, 19 वोल्ट शॉर्ट बता रहा है। ये शॉर्ट है क्या है वो चेक कर लेते हैं एक बार। नहीं, 19 वोल्ट की शॉर्ट ही नहीं है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा एक बार क्लीन कर लेते हैं हीट करके।
तो ये अपने एक बार सोल्ड किया इसको। तो ये जो बोर्ड है हमारा, इसके हमने आईसी को तो इसको तो कर दिया था सही, थोड़ा सेट है, बट इसकी चार्जिंग आईसी है, ये भी थोड़ी मॉइस्चर खाई हुई है। तो इसको जूम करके देखते हैं। ये देखो, जो मॉइस्चर खाई हुई आईसी, एक बार आईसी को अपन चेंज करके, या चार्जिंग आईसी मॉइस्चर खाया होगा, तो इसको एक बार निकालते हैं, क्लीन वगैरह करके चेक करते हैं इसको कि क्या है क्या नहीं है इसमें। यही होता है, बंदे लैपटॉप ले लेते हैं बट सर्विस नहीं कराने के लिए। सर्विस नहीं, सर्विस शब्द से एलर्जी होती है इनको कि ना भाई भाई। तो इसकी आईसी को करते हैं सही तरह। तो इसका कोई ट्रैक वगैरह देख लेते हैं। ट्रैक वगैरह चेक लेते हैं, कोई ट्रैक वगैरह तो कुछ सही है ये भी। तो इसी को भी वापस लगाते हैं, उसके बाद में चेक करते हैं क्या दे रहा है क्या नहीं दे रहा। तो इसी की एक नंबर पिन देखते हैं।
ऐसे को लगा के थोड़ा सोल्ड कर लेते इसको चारों तरफ से, ताकि कुछ डाउटफुल ना रहे इसके अंदर। तो इसको डाउट क्लियर करने के लिए एक बार मीटर से चेक करते हैं कि आईसी की कंटिन्यूटी चल रही है, सही है। ये भी सही दिख रहा है, तो एक बार पावर लगा के देखते हैं। पावर में कुछ दो एम्पीयर उठा रहा है। यहाँ पे 19 वोल्ट आ रही है, 1.3। तो मेन बोर्ड के अंदर 19 वोल्ट नहीं आ रही। इसकी चार्जिंग ऐसी है, ये बार चेंज कर लेते क्योंकि वो मॉइस्चर में गई हुई थी बिल्कुल। वी के ऊपर एक बार देख लेते हैं ऐसी, मॉइस्चर पे थी ये बिल्कुल। वी 717। अभी अपने लैपटॉप में चार्जिंग आईसी अपन चेंज की, तो लैपटॉप 13 वोल्ट बन चुकी है। लैपटॉप में मोस्टली इसमें 13 बनती है, 17 कुछ भी तो बन चुकी है। पावर बंद कर देते हैं, पावर लगाते हैं, 13 वोल्ट आ चुकी है। ऑन कर रहे हैं, ऑन हो रहा है, बट एम्पेयर कुछ नहीं उठा रहा अभी फिलहाल। ओके, लोड नहीं ले रहा कुछ भी, बंद हो गया। तो इसका मतलब चार्जिंग आईसी तो ख़राब थी इसकी। तो अब इसकी बाकी वोल्टेज चेक करते हैं क्या बनी क्या नहीं बनी। ऑन होने लग गया लैपटॉप। बाईस भी कुछ नहीं बन रहा।
साथ में 3 वोल्ट बन रही है, 5 बन रही है। इसके जो ये ऐसी है, 3 वोल्ट इन करेगी, 5 इन करेगी, 5 इन निकालेगी। DC टू DC ऐसी। तो ऑन किए इसको भी। इसका पार्ट नंबर है 9981P। डबल 981P। कंट्रोल F U301 U301। ये जो आईसी है हमारी, ये वाली आईसी U301, ये वाली आईसी हमारी है 5 वोल्ट एस, 5VS और 3VS को स्विच करती है ये। तो इसमें जो आईसी में जो 5 वोल्ट है ALW, ये इन है, और 3 वोल्ट है, इन है बट आउट नहीं है। इसको मैंने थोड़ा हीट किया, ड्राई किया, तो उसके बाद में ये आईसी अपनी इसको ऑन करते हैं। ऑन हुआ। जो ये आईसी है नहीं, 5 वोल्ट है, 3 वोल्ट है नहीं, ये 3 वोल्ट 5 वोल्ट इसने कर दी है, और 3 वोल्ट। इसको थोड़ा ड्राई किया तो ये काम करने लगी आईसी अभी, क्या पता ड्राई हो या कुछ भी। अब 3 वोल्ट 5 वोल्ट दोनों काम करने लगी। CPU हीट हो रहा है CPU वगैरह हीट। तो ये जो आईसी है जो 5 वोल्ट ALW और 3 वोल्ट ALW इसको स्विच करती है। तो ये आईसी अभी की है। तो एक बार इसको थोड़ा टेम्परेरी हीटिंग लगा देते हैं, फैन नहीं लगाते। तो एक बार लगा के डिस्प्ले चेक कर लेते हैं। अगर डिस्प्ले बना है तो ही कुछ होएगा, अदरवाइज तो नहीं। तो इसको ग्राफिक कार्ड की दिक्कत हो सकती है, बायस करके देखनी पड़ सकती है, या फिर ग्राफिक कार्ड ही चेंज करना पड़ सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो इस केस में देखा हमने कि 3-5 आईसी भी मॉइस्चर था, वो क्लीन किया, नहीं
बट चार्जिंग आईसी पे तो वो पूरी तरह ख़राब थी चार्जिंग आईसी। तो इसको सोल्ड किया साफ़ करके, नई बात बनी कि वो आईसी शॉर्ट हो चुकी थी, क्योंकि जो मॉइस्चर था उस मॉइस्चर ने 19 वोल्ट दे दी ऊपर नीचे कहीं पे, जहाँ पे देनी थी 3 वोल्ट कहीं पे भी कुछ ही, वहाँ पे 19 वोल्ट चली गई और जहाँ पे जानी है। तो इसकी एक बार डिस्प्ले चेक कर लेते हैं लगा के कि कुछ बनना कि नहीं बना। तो इस रैम को लगाते हैं, इस रैम को लगाते हैं और मेन बोर्ड को लगाते हैं। ऑन करते हैं, डिस्प्ले आ जाएगा। जहाँ तक लगता है जो फर्स्ट रैम थी उस पे पिन पे मॉइस्चर था, तो उस करके प्रॉब्लम कर सकता है वो। सेवेंटी 72, 65, 67, 58, 44 रीस्टार्ट। तो रीस्टार्ट हुआ, अभी डिस्प्ले बन चुका है। डेल, ये हमारा डिस्प्ले आ चुका है यहाँ पे, आपको दिख रहा हो। इसको बंद करते हैं एक बार बंद करते हैं, फिर से पावर लगा के एक बार ऑन चेक कर लेते हैं डिस्प्ले। ये डिस्प्ले सीमो सेल लग चुका है, तो डिस्प्ले फास्ट आएगा। अब बंद किया, ऑन किया, डिस्प्ले चेक करते हैं। ये डिस्प्ले, ये मैंने टेम्परेरी लगाया, बोर्ड को पैक किया। अब पूरे बोर्ड को पैक करके चेक कर लेते हैं इसको अच्छी तरह, ताकि कंफर्म हो जाए। इसकी हार्ड डिस्क साथ में आई नहीं है। ड्राई करने में करीब इस पे 1.5-2 घंटा लगा मशीन में। डेढ़ 2 घंटे का प्रोसेस चला। इसके बाद में इसमें मैंने सीमो सेल लगाया, वाईफाई कार्ड लगाया, सारा कुछ लगा के एक बार चेक किया है। सब कुछ इसका वो कर लेते हैं एक बार, तो पैकिंग कर लेते हैं। मैंने सीमो सेल लगा दिया, इसमें सब कुछ कर दिया गया है। अब इसको एक बार ऑन करके चेक कर लेते हैं। ये हमारा डिस्प्ले आ गया, इसमें ये डिस्प्ले आ चुका है। ये हमारा डिस्प्ले आ चुका है यहाँ पे डेल पे, और इसकी रैम है जो भी है, दोनों रैम लगी हुई है यहाँ पे, दोनों रैम लगी हुई है, दोनों रैम वर्किंग है। हार्ड डिस्क इसकी है नहीं भी, तो ये लैपटॉप अपना वर्किंग हो चुका है। तो ये चीज़ हमारी हो चुकी है रेडी, लैपटॉप हो चुका है रेडी। अब इसको पूरे को पैक कर देते हैं। पैक तो हो ही चुका है, स्क्रू लगाने इसके। हार्ड डिस्क इसकी है नहीं, तो हम लोग विंडो इसकी चला नहीं सकते। तो ये हमारा केस स्टडी डन हो चुका है। अगला केस स्टडी देखते हैं क्या आता है। तो हम करते हैं वीडियो का एंड और लड़के को देते हैं इसको पैक करने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें।